काय हाथ बीच में डाल। मैं इस स्कूल का प्रिंसिपल हूँ और साथ में म्यूजिशियन हूँ। मेरा नाम है सितारा, मैं इनकी असिस्टेंट हूँ। मेरा छोटा भाई शिनचैन और इनसे मिलिए ये मेरी प्यारी मॉम। शिनचैन तुम तो कहो, मुझे बोलने दो। मैं हूँ मिस्टी नोहारा, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। ये है स्कूल में दाखिले की पूरी जानकारी। प्लीज आप इसे एक बार देख लीजिए। इतनी ज्यादा फीस। हमारे स्कूल की विशेषता है बेहतर म्यूजिशियंस को तैयार करना, तो इसीलिए हमारी क्लासेस थोड़ी सख्त होती हैं और फीस भी थोड़ी ज्यादा है। पर भविष्य को ध्यान में रखते हुए हर कोई यही कहता है कि फीस ज्यादा नहीं है। वैसे भी कला का क्या मोल, अच्छे भविष्य के लिए पैसों के बारे में क्या सोचना। अच्छा, इसमें जो बाकी की कोर्सेज है इनके बारे में भी मुझे थोड़ा बताइए। देखिए, सबसे पहले हम बच्चे का टेस्ट लेते हैं और उसी के मुताबिक उसको